रहे हैं हम लोग बाथरूम, इसमें लगाएंगे टाइल। वो देखो मोदी जाते हैं यहाँ पर तोड़ रहे हैं। और इधर देखो ये जेके हैं, और ये जेके जो मलबा निकल रहा है मलबा भरे हैं इसमें से। और जेके बनेंगे मिस्त्री, इसमें मिस्त्री बनेंगे जेके और मोदी बनेंगे लेबर। और फिर डालेंगे इसमें मसाला। और ये रखा है देखो ये मसाला कट्टा में भरा हुआ रोड़ी है बिल्कुल, और सीमेंट की बोरी। ये मोदी चाचा यहाँ पर अंदर तोड़ रहे हैं, उसको भी इस तरीके से तोड़ रहे हैं। अभी थोड़ा सा रह गया बाकी, फिर बनाएंगे अब रोड़ी का मसाला। रोड़ी का मसाला बना के फिर हम इसमें डालेंगे, ठीक है। और फिर इसमें लगाएंगे टाइल, इसमें लगेगी टाइल 1x16 की, 16x16 की सॉरी, 16x16 की टाइल लगाएंगे हम।